अगर आप सर्दी, जुकाम, सिर दर्द, बदन दर्द से परेशान हैं और मेरी तरह कोई दवाई भी नहीं लेना चाहते तो झटपट बना लीजिए ये बेसन वाला काजू बादाम से भरा यम्मी और टेस्टी दूध, जो मैंने अपनी माँ से बनाना सीखा। रात को बनाइए ये दूध और पीकर सो जाइए, सुबह तक अपने आप को स्वस्थ पाएंगे। रात को नींद भी अच्छी आएगी। बेसन रात में शरीर को सूखा रखेगा और कफ बनने से रोकेगा। मैंने एक पैन को गैस पर रखा है, उसमें डाला है 2 चम्मच घी। जैसे ही घी गर्म हुआ मैंने उसमें डाला है 2 बड़े चम्मच बेसन। इसको अच्छे से हमें भूनना है, मतलब लगभग इतना भूनना है हल्की सी अखरोट के जैसी खुशबू आने लगेगी। क्या आपने कभी नोटिस किया है कि बेसन भूनते समय थोड़ी सी अखरोट के खुशबू के जैसी खुशबू आती है। थोड़े से काजू और बादाम हम इसमें टेस्ट के लिए ऐड करेंगे, इनको भी हम साथ में भून लेंगे। जब मौसम ठंडा होता है तो मन में केवल एक ही चीज आती है, क्या कुछ गरम मिल सकता है। ज्यादातर चाय या कॉफी मिलती है, पर आज आप कुछ नया ट्राई कीजिए। खांसी, जुकाम, गला खराब हो, यह रेमेडी रामबाण इलाज है आपके लिए। ये बेसन वाला दूध बॉडी को रिलैक्स करता है और हाँ, नेक्स्ट डे के लिए एनर्जाइज भी करता है। यह दूध आजमाया हुआ और परखा हुआ नुस्खा है। जैसे ही बेसन अच्छे से भुन जाए हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध। पहले हम आधा कप दूध डालेंगे ताकि बेसन के लम्प्स ना बन जाएं। बाद में हम बाकी का 1.5 कप दूध भी ऐड करेंगे इसमें। इस दूध के 1000 फायदे हैं। कोल्ड एंड कफ को क्योर करता है, वाटर रिटेंशन को रिड्यूस करता है, एलर्जी से लड़ने की शक्ति देता है, डाइजेशन को बूस्ट करता है। मतलब आप ये देख लीजिए कि जैसे किसी को पेट में दर्द रहता है, ब्लोटिंग होती है, उसके लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ब्लड शुगर लेवल को रेगुलेट करता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है, मेंटल हेल्थ को बूस्ट करता है। हमारे दूध में अच्छे से बेसन घुल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के लिए कुछ मसाले। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ 1/4 चम्मच दालचीनी। दालचीनी के फ़ायदे तो कौन नहीं जानता, बहुत ही हेल्दी होती है। आज के हिसाब से तो वेट लॉस में तो बहुत ही हेल्प करती है। इसके अलावा मैं डालूंगी इसमें 1/4 चम्मच काली मिर्ची का पाउडर। यदि आपको एनर्जी की ज़रूरत लगे या आपको लगे कि कभी बीमार महसूस कर रहे हैं तो 1 मग इस दूध का लें और सो जाएं। मैं गारंटी देती हूँ कि आप बहुत ही फ्रेश फील करेंगे। 5 से 6 स्ट्रैंड्स मैं डाल रही हूँ इस दूध में केसर। बहुत ही अच्छी सी सुगंध आएगी केसर की, बहुत ही स्वादिष्ट, और वो अपनी गर्माश भी देगा। तो आप देख रहे हैं ना, सारे के सारे सुपर फूड हम इस दूध में ऐड कर रहे हैं। इसी के साथ मैंने एक बार मिक्स कर लिया है और मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी। ये बनकर हमारा दूध तैयार है। इसको अच्छे से बॉयल आ जाए। अब इसमें आप अपनी पसंद से कुछ भी मीठा डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी सी मिश्री ऐड करी है। अगर किसी डायबिटिक के लिए बना रहे हैं तो मीठा ऐड ना करें। 3 से 4 अच्छे से उबाले आए और आप गर्मा गर्म इसको सर्व करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कृपया कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, और आप मेरी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताएं। यूट्यूब से देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें। सर्दियों में माँ रात में बिस्तर पर जाने से ठीक पहले हमें इस गरम स्वादिष्ट ड्रिंक का 1 गिलास देती हैं। इसके बाद ठंडा पानी पीने से बचना है। मेरी माँ बताती हैं कि रात के दौरान इसका सबसे ज्यादा लाभ होता है, जब शरीर हमारा आराम कर रहा होता है ना, और सभी पोषक तत्वों को अच्छी तरह से अवशोषित कर लेता है। यह दूध बच्चों बड़ों सभी के लिए फायदेमंद होता है। अरे वाह, यम्मी।